मुझ में काबिलियत नहीं है। अपनी काबिलियत पे शक मत करो। चाहे कोई कुछ भी कहे, तुम में महान बनने के सारे गुण मौजूद हैं, पर तुम्हें बागडोर हाथ में लेकर अपनी मंजिल चुननी होगी। डटे रहो चाहे कुछ भी हो जाए, और जब सही वक्त आएगा तो तुम्हें यह दिखाने का मौका जरूर मिलेगा कि तुम किस मिट्टी के बने हो।